चल के दिखला, आजा एक बार, आजा आजा। इतना गंदा गाती है ये। इधर आओ, इधर, यहाँ रील अच्छी बनेगी। इसे मैं साइड में रख देती हूँ। रुक जाओ चंपा, इस गमले को मैं रख देता हूँ, तुम अच्छे से रील बनाओ। जाओ ये ले पकड़ साले। साली ने पैर तोड़ दिया। कितना वजन है इस गमले में। यहीं पर रख देता हूँ इसे। मेरी दारू बच गई। एक काम करता हूँ, इस दारू को इस पानी की बोतल में डाल देता हूँ, जिससे किसी को भी शक नहीं होगा। चलो एक घूंट मार लेता हूँ। कितनी मीठी है ये। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।